आप सभी का हमारे इस चैनल पे स्वागत है। मुझे आशा ही नहीं अपितु विश्वास है कि चैनल में दिए गए मार्गदर्शन को अपनाकर आप न केवल स्वास्थ्य की दृष्टि से आत्मनिर्भर बनने तथा आयु पर्यंत स्वस्थ रहने में ही सक्षम हो सकेंगे, बल्कि अपने परिवार और पीड़ित मानवता की स्वदेशी चिकित्सा द्वारा सेवा करके एक अद्भुत आनंद का अनुभव भी कर सकेंगे। जो आज का जो हमारा जो ये उपचार है, आयुर्वेदिक जो उपचार है, घरेलू जो उपचार है, वो सूखी खांसी को लेकर के है। जैसे खांसी आपको होती है, काफ़ी सूखी खांसी होती है, तर खांसी होती है, जिसमें कि आप रेगुलर खांसी करते ही जाते हैं, तो उस तरह की खांसी के लिए है और इसका उपचार आपके घर के किचन में अवेलेबल है। आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इंग्लिश दवाओं का, अंग्रेजी दवाओं का प्रयोग कम करके आयुर्वेदिक और जड़ी बूटी और घर में जो आपके पास उपलब्ध है उन सब सारी चीज़ों का दवाओं के रूप में आप उनका प्रयोग करें, उनका यूज़ करें। तो सूखी और तर खांसी के लिए पहले काली मिर्च और मिश्री, इसमें काली मिर्च और मिश्री जो है वो बराबर वजन का आप ले करके उसको पीस लें। काली मिश्री और काली मिर्च और मिश्री, काली मिर्च और मिश्री बराबर वजन में ले करके इसको पीस लें। इसमें इतना ही देसी घी मिलाएं कि गोली सा बन जाए। पीसने के बाद वो पाउडर हो जाएगा, तो उस पाउडर को फिर गोली में बदलने के लिए आप उसमें देसी घी मिलाएं। घी इतना ही मिलाएं जिससे कि वो गोली में बदल जाए। इससे आप छोटी छोटी गोलियां बना लें, जितनी गोलियां बन सकती है बना लें, और एक एक गोली दिन में 4 बार, एक एक गोली दिन में 4 बार चूसने से हर तरह की, हर प्रकार की सूखी और तर खांसियाँ जो होती है वो दूर हो जाती हैं और आप उससे निरोग हो जाते हैं। जब आप पहली गोली चूसेंगे उससे ही आपको बहुत ज़्यादा जो है आपको लाभ प्रतीत होगा, लाभ लगेगा। खांसी के अतिरिक्त गले में अगर कोई आपके पास खराश हो, गला बैठ जाता हो, आदि तरह के रोग जो होंगे, जो गले से संबंधित जो रोग होंगे, उसमें भी आपको बहुत ही आराम मिलेगा। तो आज का जो मेरा उपचार था वो सूखी खांसी और तर खांसी को लेकर के था। मुझे आशा ही नहीं विश्वास है कि आप मेरी इस उपचार को समझेंगे और इसको अपने जीवन में अपनाएंगे। शुक्रिया।